माय नेम इज साची अग्रावत मेरा नाम साची अग्रावत है और मैं क्लास सेवन से हूँ और आई एम इन राजकुमार एजुकेशनल एकेडमी मैं राजकुमार एजुकेशनल एकेडमी में स्टडी करती हूँ माय नेम स्टडी इन सेवन माय स्कूल राजकुमार एजुकेशन एकेडमी वेलकम टू आवर सोशल साइंस जोन वी आर दिक्स एंड सेवेंथ ग्लोबल वार्मिंग एटमोस्फेयर लेर वोटिंग वोटर साइकिल स्टेट एंड कैपिटल एंड नाइट थैंक यू गुड इवनिंग एवरी वन माई नेम इज माइशा एज देख सक माई स्कूल नेम इज राजकुमार एजुकेशनल अकेडमी तो आपने देखे हो गए इधर एस एल सी एस एल सी लीड कॉन्फ्रेंस हो रहा है इधर तो यहाँ पर स्टूडेंट्स से अलग अलग सब्जेक्ट है जैसे कि एल्गा है इंग्लिश है फिर साइंस है एस एस है मैथ्स है इसमें सारे स्टूडेंट पार्टिसिपेट है जैसे कि एल्गा में हम लोग फोनिक्स फिर कैसे मतलब लाइन टू लाइन बोलते पैराग्राफ में वो सब जानते फिर एस एस में सब लेयर, लाइन टू लाइन कौन सा एटमोसफियर सब लोग जानते हैं फिर साइंस साइंस में ये किडनी टाइप फिर ये डायलिसिस मशीन सब एक्वायर फिर सब इसमें जानते हैं इसमें सारे पेरेंट्स आते हैं देखने क्या होता है कैसे होता है सारे पेरेंट्स को भी नॉलेज मिलती है फिर बाद में जो जो स्टूडेंट्स वीक है उनको भी बोलने को मिलता है क्या है ना कैसे बोलते हैं वो भी स्ट्रांग होते हैं पहले पहले बार डर लगता है फिर बाद में स्ट्रांग हो जाते हैं क्या हाँ हमें अब ऐसा बोलना है तो इसमें सबको सब पार्टिसिपेट करना पड़ता है और और आपको जैसे कि मैं अभी थोड़े नाम बताती हूँ साइंस के हीमोडाइलिसिस किडनी प्रेक्वार फिर विनस फ्लाइट रैप और एल्गा में आपको मैंने बताया फोनिक्स होलवर्ड्स ये सब है और एल्गा में ये भी है कि लाइन टू लाइन है जो जिसको समझ में नहीं आता कैसे लाइन टू लाइन बोलते वो वो सब भी है कि कैसे लाइन टू लाइन बोलते फिर ऐसे ऐसे में जिसको लेयर्स नहीं पता एटमोसफियर ईगो सब लेयर जो होते वो सब बताया जाता है फिर बाद में मैक्स में मल्टीप्लिकेशन जिसमें वी के कुछ लोग मल्टीप्लिकेशन एडिशन जो पेरेंट्स वीक के उनको भी सीखने मिलता है स्टूडेंट्स को भी सीखने मिलता है तो इसी में सब देखने आते हैं और થેન્ક યુ અમારી રાજકુમાર એજ્યુકેશન એકેડમીમાં સમગ્ર જે અમારો અભ્યાસ છે અભ્યાસક્રમને અનુલક્ષીને એક ફો ટાઈપનું પ્રેઝન્ટેશન એ તૈયાર કરેલું છે ગઈકાલે અમારા કેજીથી લઈ અને ચાર ધોરણ સુધીના બાળકો એ પોતાના અભ્યાસની પ્રેઝન્ટેશન પોતાના પેરેન્ટ્સની સામે કર્યું છે વિથ પ્રોજેક્ટ અને આજ રોજ અમારા ધોરણ ચારથી લઈ અને અપર સ્ટેન્ડર્ડના બાળકો છે એ પોતાના પ્રોજેક્ટ્સને છે એ તૈયાર કરી એ પોતે એજ્યુકેશન લે છે એનું માધ્યમ અમારું છે અમે અમારી સ્કૂલ છે એ લીડ ના માધ્યમથી જે એજ્યુકેશન પૂરું પાડે છે કારણ કે અમારું જે લેટેસ્ટ એજ્યુકેશન સિસ્ટમ છે એ એકદમ જે રૂઢિગત કે જે ગોખણીયું જ્ઞાન છે એ નથી અને પ્રેક્ટિકલી નોલેજ લઈ અને બાળકો જે અભ્યાસ કરે છે એ પ્રસ્તુત કરે છે પોતાના પેરેન્ટ્સ અને માગણીની આમ જનતાને એ રીતનો આજનો અમારો સમગ્ર બીજો દિવસ આજે ચાલુ છે આ એક્સપો નો આજનો આમ તો અંતિમ દિવસ છે અને બીજો દિવસ છે અને સાથે સાથે બાળકો થોડુંક એન્જોયમેન્ટ કરી શકે એના માટે ફૂડ ઝોન અને એ રીતનું પણ છે એ આયોજન કરેલું